लगभग 4 प्रखंड पूरी तरीके से जलमग्न हो गए हैं, फारबिसगंज, सिट्टी, कुर्साकांड और पलासी। फारबिसगंज शहर में भी पानी है और अभी अररिया टाउन में भी पानी का जो नहर से और नदी से दोनों से ही पानी घुस रहा है। अभी हम लोगों ने एसडीआरएफ की टीम्स मंगाई हैं, 7 बोट्स अभी फारबिसगंज में संचालित हो रही हैं। अभी 2 बजे तक हम लोगों को बीटा से एक टीम आ रही है और एनडीआरएफ का टीम भी जो पूर्णिया का जो एयरफोर्स स्टेशन है वहाँ पर लैंड करेंगे। जो कैंप्स हैं वो हम लोग इस्टेब्लिश किए हैं, सभी स्कूल्स को हम लोगों ने ओपन किया है जहाँ पर लोग एमडीएम का या इत्यादि खाने की व्यवस्था वहाँ पर की जा रही है। शहर में भी जो आज़ाद अकेडमी है वहाँ पर हम लोग कैंप की स्थापना कर रहे हैं, मिडिल स्कूल में भी कैंप की स्थापना कर रहे हैं। अभी सभी हम लोग का पहला मकसद है कि हम लोग रेस्क्यू ऑपरेशंस अपने तेज़ी से करें और उसके बाद लोगों की जो है कैंप्स में रहने की व्यवस्था को सुनिश्चित करें।